तो सिकंदर आज़म ने कहा कि मेरी 3 ख्वाहिशात हैं। एक तो मेरा जो जनाजा है वो दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर उठाएं, दूसरा दौलत जो है मेरी ये सड़कों पे फैला देना और मिट्टी पे बखेर देना, और दूसरा मेरे हाथ खुले रखना इस तरह। तो उन्होंने पूछा कि आप क्यों इस तरह कह रहे हैं? He said, why I am saying is this to give you the people a lesson that look, I have the best doctors in the world. At that time, the technology or whatever the medical science, that they are carrying my body, they are not able to save me. अगर डॉक्टर सेव कर सकते तो मुझे बचाते, सिकंदर आज़म को बचाते। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि वो डॉक्टर जो है वो मेरे जिस्म को उठा के, ताकि लोगों को पता चले भाई इस पे मेडिकल साइंस पर भरोसा करके ना बैठो, ना ये तुम्हें बचाने वाली। ये उस वक्त तक किया जब तक अल्लाह के यहाँ भी जिंदगी है। Secondly, he said, why I want my wealth to be scattered on the roads so that people know the dust has become dust again. Dust has returned to dust again. And the wealth of this world, there is no one rich than me, he said, is going to stay here. It's not worthwhile fighting for it. कि जितनी मैंने सल्तनतें, बादशाहतें, मुल्क कब्जा किए हैं, वो दौलत सारी इधर ही है, साथ नहीं मैं लेके जा रहा, ताकि दूसरों को पता चल जाए, the others know कि भाई ये तो इधर है।